नमस्कार, सर्वकाल म्यूजिक सोसाइटी में आपका स्वागत है। वेलकम टू सर्वकाल म्यूजिक सोसाइटी। आई एम हियर विथ जीत जी मान, हु इज़ वन ऑफ द टॉप 30 अंडर 30 इन इंडियन क्लासिकल म्यूजिक बाय CBC रिसेंटली। सो वी हैव फॉर्चुनेट टू हैव हिम हियर। आई वुड लाइक टू आस्क फ्यू क्वेश्चंस अबाउट योर जर्नी टू द इंडियन क्लासिकल म्यूजिक, इफ यू कैन ब्रीफ अबाउट दैट। Sure. Well, I don't belong to a family of musicians. My father was a very dutiful army personnel, and nowhere in our family there was ever somebody who was related to music. It was all military for several generations. But sometimes it's predestined that you're going to do something different and just break the process. And it all happened when I was in high school. I was very much interested in science, and I used to be one of the finest science students, not just in the school, but in the entire state, representing my school and national. He used to be the president of our conference, which I was an honorary member of, National Children's Science Congress. And in order to keep pursuing my like science and all these competitions, I was given free, like complete freedom at school, that whichever class you want to go, you may go, whichever you don't want to go, you may not go. And therefore, I always ignored music. Music class was just my another class which I can just spend in the laboratory doing my own research. And on the final day, when you are supposed to appear before the commission and present what you have learned, I went there, and teachers were surprised that, "Who are you?" And then when I was supposed to play sitar, I had no idea how to play sitar. So they said, "Sitar bajao." So there was a sitar on the ground and there was a tanpura on the ground. So maine tanpura lekar baith gaya aise ki main to ye sitar baja di aur taal chhed di. I was so proud, look, I've been able to do that. So teacher was really upset about it. And she told me that, "Why don't you just get out of the room and bring your parents next time?" So, being one of the very meritorious student, I had a different kind of place in school. And to somebody to tell me that, "Bring your parents," my parents were summoned, was really a shock to me. And then when my mother went there, and my music teacher told her that he cannot do music, just let him do science and maybe see if he can do some. Rather than coming to music class, he can come to physical education or something else. That would be better. So I took that. I would have simply ignored it. But for somebody to say he cannot do music, just got me stuck on that. Fourth, 2008, I asked for a sitar. And really, it took 4 or 5 days of not eating to convince my parents, that fasting of 5 days, that I really want a sitar. So on November the 9th, I got my first sitar. It was a trigger moment for you. So, like, that's like, I think in every musician life, there is always that kind of a upward curve going. So probably in 2008, that was the time where that started. So that's so we all are fortunate to have the benefit of that indirectly. Well, I feel really blessed that So that happened. you are from last 11 years, I see you are playing sitar and took it to this level. Can you talk about something? You have a great guru here, so can you throw some light for the young generation about the guru and Shishya Parampara we talked, and how do you, what is the role of guru in the your learning curve in this whole process? Sure, I would try my best. It's a big area, but I will Yeah, try to but convey you myself. can give some highlights. So the Sure. thing is, young musicians who are learning, they can learn from, and they take the advantage of that to uplift themselves. Sure. You see, 11 years is not a very long time. 11 साल में तो साज पकड़ना आ जाए किसी को बहुत बड़ी बात होती है, राइट? कहते हैं कि ये क्लासिकल म्यूजिक जब 3 साल की उम्र में कोई बच्चा सीखना शुरू करता है किसी घराने में, तो 40 साल की उम्र में आर्टिस्ट की थोड़ी सी झलक दिखने लगती है। दैट्स हाउ लॉन्ग इट टेक्स। बट इफ यू हैव द राइट गुरु, राइट मोटिवेशन, इंस्पिरेशन, रियाज करने का मन हुए, भगवान का आशीर्वाद हो कि बेटा रियाज म्यूजिक अच्छा लगे, कि एक ही चीज बजाने में भी मजा आ रहा है,
then that process becomes faster for you. So I have been very blessed ki mere ko sabse acche guru mile, starting from that teacher jisne bola ki aap nahi kar sakte ho. And now I'm learning from Pandit Harvinder Sharma ji, who is the doyen of sitar, and he is one of the finest sitar players of our time. Par sabse zaruri kya hai, guru ka role hai, guru ka aashirwad hai, sab kuch hai, par ye zaruri hai samajhna hamare jitne bhi log aage music karenge seekhenge ki guru se zyada important jo hai wo shishya ka role hai. Shishya ka kartavya zyada zaruri hai. Guru dusre ka pratima swarup bhi ho sakta hai, it can just be there just an image. But if this shishya has the courage to follow the footsteps, follow the imagination, follow its whatsoever the dream is, that is important. Ek aapne Eklavya ki kahani suni hogi, jisme Dronacharya ne bhale usko nahi sikhaya, but Eklavya ke man mein wo shraddha thi ki mere guru ne bola hai ki main seekhun, prayas karun, practice karun, riyaz karun, to wo karte rahe. To Dronacharya ko bada kaun banata hai? शिष्य ने बनाया, राइट. अब और उसके बाद आप लोग ये भी देखो कि गुरु जो है ना वो कहते हैं अंधकार से प्रकाश की ओर, तो वो एनलाइटमेंट का भी दूसरा नाम गुरु है. कि जब आपको जो जो ज्ञान का माध्यम आप बन जाओ, इतने साफ हो जाओ कि जो यूनिवर्सल ज्ञान है वो आपके थ्रू निकल कर आगे जा सके, वो भी एक गुरु है, वो भी प्रकाश है. तो गुरु को आप इज्जत दो, गुरु को इंसान ना समझें, गुरु को ऐसा तत्व समझें जो किसी को इतना साफ हो गया कि वो तत्व वो बन चुका है, वो रास्ता वो जरिया बन चुका है. और गुरु हम लोग जब देखते हैं यूनिवर्स, क्योंकि मैं साइंस से बहुत ताल्लुकात रखता हूँ, तो मैं थोड़ा साइंस की भी एक एंगल देना चाहता हूँ इसको, बात को समझने के लिए. यूनिवर्स में जो एस्ट्रोफिजिशियंस हैं, जो क्वांटम फिजिक्स और एस्ट्रोफिजिक्स और थियोरेटिकल फिजिस्ट हैं, वो जानते हैं कि यूनिवर्स में तीन शक्तियाँ हैं जो यूनिवर्स को चला रही हैं मेन साइंटिफिकली. एक है न्यूक्लियर एनर्जी, जिसके कारण सब कुछ तारे बन रहे हैं, ये सब कुछ हो रहा है. दूसरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, जो कि बिल्कुल बेस लेवल पे जो कहते हैं परमाणु और अणु के बीच में इलेक्ट्रॉन्स और घूम रहे, वो है. और तीसरी पावर है ग्रेविटेशन, जो चीज़ों को मीनिंग दे रही है. कोई चीज़ बन गई तो वो बिखर भी जाएगी, उसको वहाँ समेट कर रखना और एक आकार देने का काम ग्रेविटेशन का है. ग्रेविटेशन को हिंदी में बोलते हैं गुरुत्वाकर्षण, गुरु का आकर्षण. एक ऐसी शक्ति जो जिस चीज के भी अंदर कुछ योग्यता है कुछ बनने की, कुछ उत्पन्न करने की, उसके अपने गिर्द कर लेती हो अपने, तुम यही रहो, मेरे चारों तरफ इसी दायरे में घूमो और तुम्हारे को एक मीनिंग मिलेगा, एक कारण मिल जाएगा. अगर पृथ्वी सूरज के चारों तरफ घूमना रुक जाए, कहीं अपनी मर्जी से चले जाए, तो फिर क्या होगा, राइट. तो ये गुरु की महत्वता बहुत जरूरी है. आजकल यहाँ पर लोग भूलते जा रहे हैं, लोगों में वो समर्पण नहीं आ रहा, लोगों को लगता है कि एक कमर्शियल तरीके से ये पुराना ज्ञान पा सकते. नहीं, आपके अंदर वो कमर्शियल पैसों की तो बात ही अलग है. आपके अंदर जब तक वो समर्पण नहीं आएगा, तब तक आप खाली नहीं होगे कि आपके अंदर कुछ भरा जाए. अपने ईगो से भरे हुए इंसान के अंदर क्या डालोगे. तो यही गुरु शिष्य परंपरा का मेरे हम्बल ओपिनियन में इम्पोर्टेंस है. आपने बहुत सही बात की. ये जो हमारे जो यंग जनरेशन है, जो म्यूजिक सीखना चाहते हैं, जो स्टूडेंट्स है, उनके लिए आप प्रेरणादायी हो कि गुरु शिष्य की परंपरा कैसे क्या की जाती है. हाउ यू डू द सॉर्ट ऑफ ए फॉलो द दोज लर्निंग्स एंड मेटिकुलसली डू द रियाज एंड द सो लाइक वन थिंग आई वांट टू आस्क, हाउ मेनी आवर्स यू मे बी डिवोटिंग इट टुवर्ड, बिकॉज दिस इज द कॉमन क्वेश्चन एवरीबडी वांट्स टू नो, लाइक हु आर इनटू द सॉर्ट ऑफ ए Indian classical music. Hours are when you lose track of the hours. Yeah, that's by all the time. जब तक आपका ध्यान घड़ी में है, रियाज तो शुरू भी नहीं हुआ. Right. चार पांच घंटे आप बजा लो, जैसे सिमरन की बात करें, मेडिटेशन की बात करें, जब आप भूल जाओ कि आप मेडिटेट कर रहे थे, बस उस यात्रा का हिस्सा बन जाओ, उस प्रोसेस का पार्ट बन जाओ, वो रियाज है. शुरू में इतना मजा आता था कि जितने टाइम होश था सितार हाथ में था, खाना भी इसी के साथ हो रहा है, पढ़ाई भी इसी के साथ हो रही है, किसी से बात भी इसी के साथ हो रही है. वाह वाह. और अब ऐसा सितार भले हाथ में ना हो, पर तो ये दिमाग में हर टाइम चल रहा है कि इसके बाद आगे क्या करें, वो ऋषभ कैसे लगे, वो निषाद से ऋषभ की में बीच में सा लगाएं कि ना लगाएं,
हम लोग कितनी बार किस चीज को अलग तरह से कह सकते हैं, वो भी रियाज है। तो घंटों का तो घंटे खत्म, चिंतन का रियाज है, सोच का रियाज है। उंगलियां आप थोड़ी थोड़ी बात मानने लग गई हैं, अब उनको बात कहनी आनी चाहिए कि अब कहें क्या। एब्सोल्युटली वंडरफुल। आपको पंडित हरविंदर शर्मा जी जैसे गुरु मिले, वो भी बहुत बड़ा सौभाग्य है, बहुत खुशकिस्मत है। हम भी सर्वकाल म्यूजिक सोसाइटी भी बहुत ही उनके आभारी है कि हमारे क्लासिकल म्यूजिक फेस्टिवल में वो कैलगरी आए और हम उनको और आपको फिर देखना चाहेंगे कैलगरी में। अभी आई वॉन्ट टू आस्क यू वन मोर क्वेश्चन, लाइक ऐसे यंग म्यूजिशियन आर्टिस्ट, व्हाट यू सी द रोल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन लाइक सर्वकाल म्यूजिक सोसाइटी ऑफ कैलगरी इन अपलिफ्टिंग द वैल्यू ऑफ इंडियन क्लासिकल म्यूजिक एज वेल एज ब्रिंगिंग द न्यू जनरेशन in the learning curve for Indian classical music. So what do you see like because you are the best person because you have this guru sishya parampara, but everybody don't get the platform particular which is needed to uplift an Indian classical music festival. So what do you see the role of a organization like Sarvakal in this process? Well, Pablo Picasso was a painter. Great painter, everybody knows him. He defined life. Sab logon ke man mein sabse pehle sawal aata hai, what is life? He said, life is to find your gift. Find your gift. The meaning of life is to find your gift. And the purpose of life is to share it. Jeevan ka arth ye hai ki aapko Bhagwan ne kya niyamat di hai, wo dhoond lo. Aur jeevan mein aapka karm kya hai, ki usko dusre mein baato. To hum logon ne, agar maan lo humare ko itna ye वरदान मिला है कि कोई ऐसी चीज़ है जिसमें हम लोगों की थोड़ी बहुत सेवा कर सकते हैं, पर कोई ऐसा जरिया ही ना हो कि लोगों तक पहुंचा जाए, तो जीवन सफल तब भी नहीं हो सकता। आर्टिस्ट के बस में ज़्यादा, आर्टिस्ट तो आर्टिस्ट है, कभी मन करता है इधर निकल जाए, कभी इधर बजा ले, ये कर ले, पर ऑर्गेनाइज करना कुछ इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर, इतने हज़ारों लोगों के सामने एक पूरी एक आपको फेस्टिवल क्रिएट करना, ये हम लोगों के बस का काम है ही। तो ऐसे लोग जो सब कुछ छोड़ छाड़ कर आर्ट को प्रचार करने के लिए, हरजीत जी का नाम को ऐसे मिस कर सकते हैं इसमें, कि वो अपना काम छोड़कर, अपना काम भी उनका क्या है, पूरे साल भर वो काम करते हैं ताकि थोड़े पैसे जमा हो जाए कि बाद में हम लोग फेस्टिवल उसका कर लें, वो कर कर पूरे जीवन में अपना एक ही लक्ष्य बनाकर वो कर रहे हैं। ऐसी अगर संस्थाएं ना हो तो मेरा आज सितार बजाना किसी काम नहीं आएगा, मेरे तक ही रह जाएगा। अगर ऐसे लोग ना हो, दो तीन लोग जो आज हैं, तो भविष्य वालों को कभी पता ही नहीं चलेगा सितार था कभी ऐसे, कभी कोई ऐसे साज थे, ऐसी सुरों की बात होती थी जो सीधे आसमान से आपको जोड़ते हैं, भगवान से जोड़ते हैं, वो ताल्लुकात ही ख़त्म हो जाएगा। मैं दो बार फेस्टिवल में जा चुका हूँ अभी तक, एक बार पिछली बार तो मेरे गुरु जी पंडित हरविंद्र शर्मा, उनके साथ मेरे को स्टेज पर भी बैठने का मौका मिला, उससे पिछली बार भी गया था। सिर्फ आर्टिस्ट ही नहीं, ऑडियंस को वहाँ जितनी इज्जत मिलती है, ऑडियंस को भी वहाँ पर एक शहंशाह की तरह ट्रीट किया जाता है, और आर्टिस्ट को तो आप पूछिए मत। तो ऐसी जगह जाने के बाद मेरे जहन में भी आता है, अरे यार और रियाज करो, ऐसे लोग भी बैठे दुनिया में, सब लोग ऐसे ही नहीं है कि ये क्या है सितार ये। तो ऐसी जगहों पर जाकर जो इंस्पिरेशन एक आर्टिस्ट एक ऑडियंस वाला लेकर आता है, वो उन लोगों के जीवन को एक नया आयाम देते हैं, जीवन में एक नया मतलब देते हैं। तो आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि ऑर्गेनाइजेशन जैसे सर्वकाल कैलगरी में है, उनका क्या योगदान है। अनफॉर्चुनेटली लोग बिजी हैं अभी, शायद ज़्यादा लोगों को नहीं समझ आ रहा कि कितना बड़ा आप लोग ये उपकार कर रहे हो हमारे समाज पर आने वाले वक्त में मेरे को पूरा यकीन है कि इतनी खूबसूरत जो चीज़ है, इसकी सुगंध बहुत फैलेगी और सब लोग खिंच जाएंगे। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम एंड रियली अप्रिशिएट दैट योर व्यूज, बिकॉज दिस आर द एक्चुअली द व्यूज व्हिच आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर the new generations. Like today we had a meeting with a 12-year-old tabla artist. Mm-hmm. So the thing is like he's just starting his learning curve. So your experience and sharing with the whole community as large, that's actually inspiration for the young artists who are just starting their journey, as you started 11 years back
and succeeding in a particular Indian classical music in this Western world, where it's very rare to have this sort of a blessed artist like you to perform. No, I'm very blessed that there's this recognition recently, 30 under 30, पूरे कनाडा वाइड पहली बार इंडियन क्लासिकल म्यूजिशियन को उसमें लिस्ट में शामिल किया गया, और पूरे इंडियन क्लासिकल हमारे भाईचारे के बिहाफ पे मैंने वो एक्सेप्ट किया. तो आप लोग जैसा कर रहे हैं, यहाँ पर नीना बहन है वो कर रही है और आप लोग कर रहे हो, तो इसका पूरी दुनिया भर में आपको उसका असर दिख रहा है आप लोगों के काम का, तभी तो वो यहाँ तक आ रहा है कि यहाँ तक पहुँच रहे हैं. गुरुकुल मेरी एक और मेरी भी मुहिम है छोटी सी, कि क्योंकि आपने गुरु शिष्य परंपरा की बात करी, तो मैं जब यहाँ पर थोड़ा बहुत सिखाता हूँ तो मेरे को कहीं ना कहीं लगता है कि वो कमर्शियल जो एंगल है ना, वो लोगों के दिमाग में इतना बस चुका है. उनकी गलती नहीं, वो ऐसी कंडीशनिंग हो गई है कि हर टाइम यही हो रहा है कि एक घंटा हो गया, $50 हो गया, आपका ये हो गया, बिल हो गया. उसके आगे जाकर जहाँ ये संगीत सच में इसका ऑस्मोसिस हो सकता है, जहाँ पर सच में ये संगीत एक बीज है जिसको पानी दो और ये दो और फिर वो खिले, वो चीज वो होने के लिए जरूरी है कि हम लोग इस कमर्शियल दायरों के परे जाएं. गुरुकुल मेरा एक छोटा सा प्रयास, एक संस्था मैंने भी शुरू करी अपने स्टूडेंट्स और सबके साथ मिलकर, तो उसमें भी मेरे को लोगों से चाहिए कि वो सपोर्ट करें. हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग यहाँ पर अच्छे आर्टिस्ट जैसे इंडिया में लोग कर रहे हैं वैसे यहाँ पर भी क्रिएट करें और यहाँ पर भी एक माहौल बने. और विपुल साहब, आपका इतना अच्छा नेचर है, आप इतने हंसमुख हैं, आप मैं फेस्टिवल में जब भी आपसे मिला ऐसे ही महसूस होता है कि हम लोग बहुत टाइम से एक दूसरे को जानते हैं. तो क्या बात है, हम आप जैसे आर्टिस्ट के संपर्क में लगे हमारे मुंह पे स्माइल आ जाती है अपने आप. सो दैट वी आर ब्लेस्ड टू हैव यू ऑल द वंडरफुल आर्टिस्ट. आई वाज टॉकिंग टू कपल ऑफ पीपल हु आर वेरी एडवांस्ड इन इंडियन क्लासिकल म्यूजिक एंड प्रमोटिंग, एंड आई डोंट सी Indian classical music as a specialization in university. So like I talked to a couple of university and they, so the thing is the way we need to create a more content based curriculum so we can introduce that, and if we introduce that there will be definitely interest from the people who wants to do it and excel in the particular. Because right now the our guru shishya parampara will go to a next level at the university level, and I look forward that inspired sort of a musicians like you that will create the interest, and probably we can take this whole Indian classical music to the next level in the formal education system. And Sarvakal is also trying for the through Academy of Indian Classical Music from last 10 years. And we had many inquiries from the university also to start a certification course. But same way, like we need that sort of a more students who are inclined to learn that and go forward with this whole process. So I once again thank you on behalf of Sarvakal Music Society of Calgary. We look forward to see you as well. I'm looking forward to it as well. And thank you so much. Very excited about it. And thank you so much for your time. And I wish you all the best. And we look forward to see you in Calgary soon. Honor and pleasure is absolutely mine. And thank you very much. Thank you.